वो जंगल सभी का साझा था, खुशियाँ साझी थी, सब एक दूसरे से मिलजुल कर रहते थे। और फिर एक दिन 7 समंदर पार से कुछ उल्लू उस जंगल में आते हैं। रात की तारीकी में वो उल्लू पहाड़ों पर गुफा में बैठे सलाह कर रहे थे। हमें इस जंगल के पक्षियों को अलग अलग करना होगा। मैं मानता हूँ कि ऐसा प्यार दूसरे जंगल के पक्षियों में नहीं देखा, मगर हमें ये करना ही होगा। ये बहुत मुश्किल है। मैंने देखा है कि सब पक्षी एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते हैं। उन्हें अलग अलग करना बहुत मुश्किल है। अपने सैनिकों की बातें सुनकर सरदार उल्लू जो बूढ़ा था वो बोलता है, धर्म का सहारा लो और उन्हें अपने अपने धर्म में बांट दो। खुशियाँ एक हैं, दुख सुख एक है, मगर धर्म तो अलग अलग हैं। अपने बूढ़े सरदार की बात सुनकर सब उल्लू खुश हो जाते हैं। होगा, ये जरूर होगा। हम उन्हें अलग अलग बांट कर रहेंगे। अपनी योजना के अनुसार उल्लू कौवे के पास जाता है, जो अपनी पत्नी गोरी के साथ अपने घर के बाहर बैठा हुआ था। कौवे, ये जंगल, ये पेड़, फूल फल, नदियाँ, ये सब कुछ अगर तुम्हें मिल जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? ये सब कुछ पहले भी मेरे पास ही है। इस जंगल में रहने वाले सब पक्षी इस जंगल पर अपना अधिकार समझते हैं। तो फिर वो कबूतर और मिट्ठू तोता इस जंगल में क्या करते हैं? उल्लू जी, जैसे ये जंगल उनका भी है। उनका धर्म अलग, तुम्हारा धर्म अलग, फिर एक साथ बैठना, एक साथ खुशियाँ मनाना, मुझे तो ये सब फजूल लगता है। कुछ ऐसी बातें करने के बाद उल्लू वहाँ से चला जाता है। कालू जी, ये तो कभी सोचा ही नहीं हमने। हम अलग अलग धर्म रखने वाले पक्षी एक साथ कैसे जी रहे हैं? बात तो उल्लू बहुत काम की करके गया है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये जंगल किसका है, कौन से धर्म के पक्षी इस जंगल में ज्यादा हैं। हमारे पूर्वज नस्लों से यहाँ एक साथ इकट्ठे रहते आए हैं। अगर जंगल को बांट लोगे तो जिसके हिस्से में जो आएगा वो उसका मालिक होगा। जैसे बड़े अमरूद के 2 पेड़ हमारे घरों के पास है, वो हमारे होंगे। हाँ, मिट्ठू समझ गया है मेरी बात। मिट्ठू, तुम कबूतर को भी समझा देना। उल्लू वहाँ से चला जाता है। रात को मिट्ठू, उसकी पत्नी हरियाली, कबूतर और उसकी पत्नी लूसी एक साथ बैठे हुए थे। अगर जंगल ऐसे बट गया तो हम जंगल की दूसरी दिशा में कैसे जाया करेंगे? कोई मुश्किल नहीं है, वहाँ की सरकार से इजाजत लेकर हम एक दूसरे से मिल लिया करेंगे। हाँ, मगर चीजें और सब पेड़ पौधे